हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल फ्लेवर्स ऑफ रिकीज़ किचन। आई होप कि आप सब हेल्दी है। आज मैं शेयर करूंगी आप सबके साथ एक और ऑथेंटिक बंगाली फ़िश का रेसिपी। ये वाला रेसिपी का नाम है बोआल माछेर रसा। रसा जिसे हिंदी में रस्सा भी कह सकते हैं। रस्सा मतलब पतला ग्रेवी होगा, उसी को रस्सा कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये है बोआल मछली। बोआल मछली एक किस्म का मछली होता है, रिवर का फ़िश होता है। और ये वाला मछली का कोई स्केल्स नहीं होता। बिना स्केल का जितना भी मछली होता है ना, जैसे आर हुआ, बोआल हुआ या फिर मागुर हुआ, शोल मछली में तो खैर स्केल होता है। जो भी मतलब विदाउट स्केल फ़िश होता है ना, उन्हीं में से एक है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। पीसेस में कट करके मार्केट से लेके आए थे, उसी को अच्छे से धो के क्लीन करके सारा पानी झरा के नमक और हल्दी लगा के मैरिनेट करके रख दिए हैं। साथ ही 2 मीडियम साइज़ के प्याज को पतला स्लाइस में कट कर लिए हैं और करीब 15 से 20 लहसुन के कलियाँ वो भी रख दिए हैं पील ऑफ करके। अब एक पेस्ट बना के ले लेंगे। एक मिक्सिंग जार ले लिया है, उसमें सारा का सारा जो लहसुन के कलिए थे वो, और जितना भी जैसे मैंने बोला ना 2 मीडियम साइज़ का प्याज, तो ऑलमोस्ट 1.5 मीडियम प्याज मैंने डाल दिया है पेस्ट में। देखिए पेस्ट बन के रेडी हो गया है। ये सिर्फ लहसुन और प्याज के पेस्ट है। अलग से अदरक का पेस्ट बन के रखा हुआ है, उसी का इस्तेमाल करेंगे। अगर आपके घर में पहले से अदरक का पेस्ट मौजूद ना हो तो आप वही जो प्याज और लहसुन का पेस्ट बना रहे हैं उसी पे 1 या 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा डाल के पेस्ट बना के ले लीजिए। आलू भी कट करके रख दिया था, आपको पहले ही दिखाया है। आलू का बड़ा बड़ा पीसेस कट किया है, उसी को फ्राई करके इस्तेमाल करेंगे। गैस पे कढ़ाई चढ़ा के करीब आधा कप सरसों का तेल गरम होने के लिए रख दिया था। गरम होते टाइम बीच में आपने देखा कि 1 चम्मच नमक डाला गया है। नमक डालने से तेल में मछली डालने के बाद जो तेल छिटकता है ना चारों तरफ, वो कम होता है। पूरा नहीं होगा ऐसा नहीं है, लेकिन कम होता है। ऐसे भी जो बिना स्केल्स का मछली होता है ना, ऐसा वाला टाइप का जो बिना स्केल का मछली होता है, जिसके बॉडी पे कोई स्केल नहीं रहता, वो सब मछली तेल में फ्राई करते टाइम तेल जो है बहुत ज़्यादा ही चटकता है। बहुत ज़्यादा एकदम बर्स्ट करने जैसा चारों तरफ छिटता है, बॉडी में भी छिट जाता है और बदन जो है, हाथ या मुंह जलने का चांसेस रहता है। इसीलिए प्रिकॉशनरी नमक भी डालिए और ऐसे ढक के इसे फ्राई करने का कोशिश कीजिए, ताकि जितना भी जो भी हो, तेल वेल छिटकना जो भी हो वो अंदर हो, वो कढ़ाई के बाहर ना आए। देखिए कुछ पीसेस मछली फ्राई होके रेडी हो गया है। ढक के ही ऐसे मीडियम फ्लेम में, मीडियम टू हाई फ्लेम में इसे फ्राई किया गया है, गोल्डन ब्राउन होने तक चारों तरफ से। ये फ्राई होने के लिए करीब 2 से 3 मिनट लगा है। और पूरा का पूरा फ्राई जो है वो ढक के ही किया गया है अपना सेफ्टी के लिए। उसी कढ़ाई में जिसमें मछली फ्राई हुआ है, जितना तेल बच गया था, उसमें करीब 4 से 5 बड़ा चम्मच सरसों का तेल और ऐड किया है। तेल गर्म होते ही उसमें डाला गया है 1 चम्मच साबुत जीरा, और ये है 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा और 4 से 5 छोटी इलायची, जिसे हरी इलायची भी कह सकते हैं। साथ ही 2 सूखी मिर्ची को ऐसे बीच में से फोड़ के या कट करके डाल दीजिए, और 1 तेज़पत्ता को 2 टुकड़ा करके डाला गया है। अब इन सारे खड़े मसाले जो है, इसे अच्छे से 10 से 15 सेकंड तक रोस्ट होने के लिए रखिएगा तेल में, ताकि अच्छे से ये चटकने लग जाए जीरा, और गरम मसालों से अच्छा खुशबू आना स्टार्ट हो जाए। जैसे ही फ़ौरन जो है जितना भी खड़े मसाले हैं वो फ्राई हो जाए, तब इसमें जो कटे हुए बचा हुआ प्याज था वो डाल दिया। ज़्यादा वाला प्याज तो मोर देन हाफ क्वांटिटी में तो पेस्ट हो चुका है। जितना भी थोड़ा बहुत कटा हुआ प्याज था वो डाल के अभी इसे फ्राई करना है। फ्लेम इस स्टेज में हाई में ही है, बाद में इसे लो करेंगे, अभी हाई में ही फ्राई करेंगे। प्याज जो है वो गोल्डन कलर हो गया है। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच अदरक का पेस्ट, और जो भी लहसुन और प्याज का मिक्सचर बनाए थे, पेस्ट बनाए थे, स्मूथ पेस्ट, वो भी डाल देंगे। और अब इसे तेल में अच्छे से भूनेंगे।
तब तक भूनना है जब तक अदरक और लहसुन का जो रॉ स्मेल है वो चला ना जाए। जैसे ही अदरक लहसुन का रॉ स्मेल चला जाता है भूनते भूनते और बहुत अच्छा खुशबू आना स्टार्ट हो जाता है, वो खुशबू आने तक हमें वेट करना है। करीब 3 से 4 मिनट हाई फ्लेम में तेल में सारे मसालों को भून लेने के बाद अब डालेंगे इसमें पाउडर मसाले। पाउडर मसाले में डाले हैं 2 चम्मच हल्दी पाउडर, करीब 3 से 4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और ये लाल मिर्च पाउडर जो है वो तीखी वाली है। ये रंग के लिए जो होता है कश्मीरी लाल मिर्च वो भी डालेंगे, लेकिन ये जो 3 चम्मच डाले हैं वो तीखी वाली लाल मिर्च है। आप अगर कम तीखा पसंद करते हैं तो आप अपने हिसाब से क्वांटिटी एडजस्ट करके डालिएगा, कम या ज़्यादा। साथ ही डाला गया है 1 चम्मच जीरा पाउडर और 1 चम्मच धनिया पाउडर। अब इन सारे मसालों को अच्छे से मीडियम फ्लेम में भूनेंगे। मसाले को अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी होता है कोई भी रेसिपी के लिए। अब डाल रहे हैं इसमें ब्लैक पेपर पाउडर, वो काली मिर्च का पाउडर जिसे कहते हैं गोल की पाउडर, वो भी करीब 2 चम्मच डाला गया है। ये जो रेसिपी है ये थोड़ा तीखा होता है रस्सा, हमें बहुत ज़्यादा तीखा ही पसंद है, इसीलिए तीखा ज़्यादा डाल रहे हैं। ये जो अभी 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है ये कश्मीरी है, प्योरली रंग के लिए, और साथ ही 1 चम्मच नमक। सारे मसालों को अच्छे से टाइम लेके मीडियम फ्लेम में भूनेंगे जब तक कि पूरे साइड में से कढ़ाई से तेल छूटना स्टार्ट ना हो जाए। और अभी देख रहे हैं ऑलमोस्ट रेडिश ब्लैक या तो ब्लैकिश रेड जो भी आप बोले वो कलर आ गया है, और भी इसे अभी भूनना बाकी है। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और भूनेंगे। अब जो मिक्सिंग जार है उसमें जितना भी पेस्ट मसाला बचा हुआ था उसे धो करके जो पानी है वो डाल दिया गया है। अब इसे अच्छे से भूनना बाकी है। ये इतना जो ग्रेवी देख रहे हैं आप, इसे भूनते भूनते एकदम ग्रेवी सूख जाएगा और पूरा तेल ऊपर तैरने लग जाएगा, तब तक हमें ये मसाले जो है इसे भूनना है। तो इसमें टाइम लगेगा, इसीलिए ढक के इसे भूनेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम में ही भूनना है, फ्लेम लो करने का ज़रूरत नहीं है। करीब 4 से 5 मिनट ऐसे भून लेने के बाद जो कटा हुआ आलू था वो भी डाल दिया है। आप चाहे तो आलू को फ्राई करके भी डाल सकते हैं और बिना फ्राई करके जैसे मैंने डाला वैसे भी डाल सकते हैं। टेस्ट में कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता, अच्छे से बॉयल भी हो जाता है। अब ढक के इसे फिर से 4-5 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। देखिए 4-5 मिनट बाद तेल कैसे ऊपर तैरने लग गया है और मसाले जो है मसाले का पानी वो ऑलमोस्ट सूख के हाफ़ हो गया है। आलू अभी पूरा बॉयल नहीं हुआ है, लेकिन रेसिपी ख़त्म होते होते आलू भी कम्प्लीटली बॉयल होके पक जाएगा। कलर जो है हमेशा कोई भी चीज़ का रस्सा बनता है ना, तो उसका कलर जो है वो रेडिश के तरफ ही होता है। जितना आप लाल मिर्च का पाउडर इस्तेमाल करेंगे उतना रेड कलर आएगा। रेड चिली पाउडर बहुत ज़्यादा हेल्दी तो है नहीं, अगर आप उसे अवॉइड करना चाहते हैं तो उसके बदले में सिर्फ काली मिर्च पाउडर से भी बना सकते हैं, और नहीं तो आधा काली मिर्च पाउडर डालिए और आधा हरी मिर्चों को ऐसे फाड़ करके डालिए या फिर पेस्ट करके डालिए। जैसे प्याज और लहसुन का पेस्ट बनाया उसी में डाल दीजिए, पेस्ट करके डालिए, वो सारे आपके मर्ज़ी। लेकिन हम लोगों के घर में जो रौशा बनते हैं या रस्सा बनते हैं मछली का या अंडे का या कोई भी चीज़ का, वो थोड़ा रेडिश कलर का ही होता है, इसीलिए हम लोग लाल मिर्च का पाउडर का इस्तेमाल करते हैं। देखिए पानी पूरा सूख गया था, जो भी मसाले का पानी था सूख के भून के कलर भी चेंज होके डीप रेड कलर हो गया था और तेल भी पूरा ऊपर तैरने लग गया था। अब इसमें डालेंगे पानी। पानी थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल होगा। रौशा या रस्सा जो भी आप कहे, ये थोड़ा पतला ग्रेवी टाइप का होता है, ये ज़्यादा थिक नहीं होता, इसीलिए जितना फैमिली में मेंबर है उस हिसाब से जितना आपको ग्रेवी चाहिए होगा उतना पानी डालिए। हम लोग करीब आधा लीटर से ज़्यादा ही पानी डाला गया है इसमें। अब ढक के इसे बॉयल होने के लिए रख दिया था। एक उबाल जैसे ही आ गया था वैसे ही जो फ्राई किया हुआ मछली था वो सारे मछली इसमें ऐड कर देते हैं। मछली के साथ अभी ये जो ग्रेवी है रस्सा है इसे ऐसे ही बॉयल होने देंगे, अच्छे से उबालने देंगे। जितना उबलेगा उतना ग्रेवी का टेस्ट आएगा। देखिए ढक दिया था, वो कैमरे में मैंने शूट करना भूल गया। ढक्कन मैंने करीब 5 से 6 मिनट के लिए लगा दिया था और फ्लेम को तब मीडियम में रखा था। 5 से 6 मिनट के बाद ढक्कन हटाने के बाद फ्लेम को हाई किया है। देखिए ग्रेवी जो है वो थोड़ा सा सूख भी गया है और मछली का जो रस्सा है वो बन के एकदम रेडी हो गया है।
एकदम लास्ट में इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला पाउडर ऐड करने के बाद देखिए गैस को बंद कर दिया गया है। और जो रेसिपी है बोआल माछेर रसा, या तो आप बोआल मछली का रस्सा कह सकते हैं, ये रस्सा हम लोग बोआल मछली से बनाए हैं। आप जो भी मछली खाना पसंद करते हैं, जैसे रोहू हो या कतला हो, या आपके एरिया में जो भी मछली अवेलेबल हो, वही मछली के साथ ये सेम रेसिपी को फॉलो करके आप रस्सा बना के एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है। देखिए कलर भी कितना बढ़िया आया है और खाने में भी उतना ही टेस्टी है। बोआल माछेर रसा एकदम बंगाली ऑथेंटिक मछली का डिश जो है बन के रेडी हो गया है। ये मछली भी मेरा पर्सनली फेवरेट है और ये रेसिपी भी जो है इस मछली का मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। इसीलिए मैं जब मम्मी के पास आती हूँ, मम्मी मोस्टली ये वाला रेसिपी बना के मुझे खिलाती है।